हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम खेलने वाले हैं ट्रक सिमुलेटर यूरोप। तो गाइस, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है। आपको मालूम होगा ट्रक सिमुलेटर में क्या करा जाता है। यहाँ से ट्रांसपोर्ट करना है अपने कंटेनर को। तो कुछ नहीं, चलो आओ फटाक से वीडियो स्टार्ट करते हैं। आओ हम अपना कंपनी का लोगो चूज़ करते हैं। चूज़ कंपनी लोगो हैं, कौन सा लगाओ? मैं ये लगा रहा हूँ, कंपनी का लोगो अवतार। हम्म हम्म। कोई दिख तो कौन सा लूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा। ये ले रहा हूँ मैं, ये ठीक है। और मैं अपनी कंपनी का नेम डालने वाला हूँ। हाँ, FALUT, जो चैनल का नाम है वही डाल देंगे। फालतू ट्रांस TRAN आ गया, फालतू ट्रांसपोर्ट। डन करते हैं। और ड्राइवर का नेम रखेंगे हम LM लैम्बोर्गिनी रखेंगे अब हमें चलेगा। चलो स्टार्ट क्रिएट करते हैं। तो हमारा है फालतू ट्रांसपोर्ट लेवल 1 का है। कंपनी वैल्यू हमारी इतनी है। ओके, योर कंपनी इज स्टैब्लिश्ड, ठीक है। ये ठीक है, आपको मिल गेम के अंदर। ऑल राइट, वेलकम बैक। हम करेंगे ट्यूटोरियल को स्किप। अब हम करेंगे कैमरा एंगल चेंज। थ्री 360 डिग्री एंगल होगा हमारा। तो चलो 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 चलो, अरे इंजन स्टार्ट करना भूल जाता हूँ यार। इस गेम की ग्राफिक बहुत अच्छी है, क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, तो गेम अच्छा है। ओके, you can switch between camera modes. You can move the camera by touching the right and left of the screen. ओ, स्किप करो, मुझे नहीं करना सीखना, मैं सीखा वो यार। 360 एंगल करना पड़ेगा वापस से। आपको इसमें क्या दिखा, तो देखो मैंने ही हमको दिखाता, रुक जाए 1 सेकेंड। तो आपको इधर रुका और इसको बोलते हैं रिवर्स। तो हमारा डब्बा अटैच हो चुका है। ओके, रिमेनिंग टाइम है इतना। ओके, इट इज़ द बेस्ट थिंग टू हैपन। हम ज़्यादा फालतू टाइम वेस्ट करेंगे नहीं, क्योंकि हमें तुरंत जाना पड़ेगा। इसमें हमको इंस्ट्रक्शन, हम इसमें बात भी कर सकते हैं, रेडियो भी सुन सकते हैं, देख रहे हो। अरे हाँ, इसको दबा रहा हूँ। चलो चलते, गाड़ी को देख के जाना पड़ेगा, ठोक देंगे हम लोग किसी को भी। गेम की ग्राफिक बहुत अच्छी है, क्योंकि आप भी जाके ले लो। ये गेम 137 MB की सिर्फ आती है। अरे इधर है ना, इतना पूरा ट्रक का मुंडी पे हम लोग जा रहे हैं। गेम बहुत सिंसियरली है और बहुत अच्छा है एक्चुअली, क्योंकि इसमें बहुत मतलब कि ग्राफिक्स हाई है। अपने मर्जी से अपना ग्राफिक हाई लो कम कर सकते हो, ठीक है। आपको भी खेलना है तो आप जाके ले सकते हो। देखो, मैं आपको बात करके दिखा, तो ये भी बात करता है। Continue straight. Just flying low. Watch out for the idiot behind me. Watch out for blink for hide me, मतलब अरे इंग्लिश बोला था क्या, भारी इंग्लिश बोला, समझ में नहीं आया। रिवर्स करके बाद सुनना पड़ेगा मुझे। ये भाई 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 भाई, इतना क्या हो रहा है, इतना सेंसिटिविटी। ये नापोल फायर नेजी,
हमें क्या सीधा जाना, नागपुर में जाना क्या? चलो नागपुर ही चलते। ओके ये उधर उधर भिड़े ना। हाँ हाँ नहीं भिड़ा। अरे क्या हुआ, ट्रक तू मुड़ क्यों रहा था भाई? आके ही वीडियो में ट्रक खराब हो गया क्या मेरा? चल ले, क्या ट्रक और नहीं, हम बत्ती भी दे सकते हैं। ऑल राइट। क्या खासा है ट्रक, और हाईवे इतना बड़ा। ट्रक भागता क्यों नहीं इतना तेज? भाग ले, आज के डेट में पहुंचेगा भी नहीं क्या पता नहीं गाइस। तो मौसम देख रहे हो, ग्राफिक्स बोलते इसको क्या, ग्राफिक्स। नापुल फ्रीजिंग में जब इतना टाइम लिखा था। अरे गए। इतना धीरे धीरे ट्रक चल रहा है ना, मुझे गुस्सा लग रहा है। बात करते करते चल अपने कैरेक्टर से। ओके जेलस का यार। देखो इसमें जो कैरेक्टर है ना, इसमें अपना बताता मेरे को अपना सोने का मतलब कि वो कम खत्म हो रहा है। एक्सीडेंट हुआ क्या उधर? इसमें ना रियल है, देखो गाइस, देख रहे हो आप सब? देख रहे हो उसको, मतलब कि बोलते हैं इसको असली गेम। चल ले ले, तो ऐसे चल ले, ऐसे चल ले, ऐसे चल ले, ऐसे चल ले। हाँ नहीं तो इसका नाटक देख रहा तब से। आपको अंदर का कैमरा एंगल दिखाओ ना, देखोगे आप बोलोगे क्या है। तो मैं तो ऐसे चलाने वाला हूँ इसको। आप कैसे चल सकते हो? यहाँ आप उसको मोड़ भी सकते, यहाँ पर यहाँ नहीं मुड़ता, पता नहीं। हाँ मुड़ता है, मुड़ता है, मुड़ता है, मुड़ता है। हमें हैंडल के पास ही आना पड़ता है, हैंडल को पकड़ के। हमें साइड मिरर भी, राइट साइड का मिरर भी ऑन कर सकते हो ना। 70 किलोमीटर के रफ्तार से जाते हुए। इसका इंटीरियर मालूम है बहुत अच्छा है। आप भी जाकर फटाक से इस गेम को डाउनलोड कर लो। चैनल का लिंक भी आपके डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। सॉरी, गेम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, चैनल का लिंक बता रहा हूँ। भाई क्या भाई, दिख नहीं रहा मुझे कुछ। मुझे फील नहीं मारा अभी, मेरे पास बहुत फील है। हम किसी में गाड़ी भगाते हुए जा रहे हैं 80 किलोमीटर पर आवर। इतना स्लो ट्रक कभी होता है क्या? इससे तो बाकी सब ट्रक है जो 100 के स्पीड में चली जाती है। धुआं मार के गाड़ी में वहीं चली गई है। हमारे डेस्टिनेशन पास है। ओके ऑल राइट, हम चल रहे, इतना ट्रक भगा ही रहे, जल्दी पहुंच ही जाएंगे। अरे यार वहाँ से धूप यहाँ। हाँ ओके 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 वुमेन लेडी। हाँ डैमेज हो गई बिल्कुल। शर्ट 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 है यू, है यू बोलता क्या देखते हो? हाँ है, गैस को फ्यूल बोलते हैं ना। रेंज रोवर बगल से मेरी। अभी तो अच्छा खासा ट्रक चल रहा है अभी हम लोग का। मुझे देखा ही नहीं ऊपर वो सिग्नल है, सिंगल है वो। कितना अच्छा जगह भाई, ऐसा ग्राफिक गेम। हमारे जो मैडम बता रही है ना, आप इनका भी बात मानोगे ना, आपको एक्स्ट्रा 50 पॉइंट मिलते हैं अगर आपने सिंगल काट दिया। ये नहीं ओ रिवर गिर लेते गाड़ी सबको अपने। ओके हम जाते हैं, जाना जाना मर रहा है। ऑल राइट गाइस,
मैंने एक दूसरा भी चैनल बनाया जिसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे है, क्योंकि मैंने व्लॉग का चैनल चालू किया है। मेरे कमेंट में आया था भाई प्लीज़ एक व्लॉग डालो अच्छी सी, कल एक नई अच्छी सी व्लॉग आज आएगी, तो उसको भी जाके फटाक से सब्सक्राइब कर दो और देख लो जाके। 1 मिनट रेड सिग्नल, इसमें मेरे 50 रुपये कट जाएगी मालूम है। हाँ अब चलो। रेंज रोवर खड़े देख रहे हो बगल में, मानो कचरा पड़ा है। हमें खरीदने के औकात में भी घूम रहे थे। चलो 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 हम आ चुके हैं। फॉर्चूनर फुल डिलीवरी बैकवर्ड्स 200 + 200 हरी स्किप, तो $1000 का फायदा होगा। डेस्टिनेशन एक सेकेंड मैं देख लेता हूँ कहाँ से। एंगल 360 डिग्री हो चुकी है मेरी। हमने अपने ट्रक खोला क्या पार्क कर चुका है, पार्क हो गई है, पार्क है परफेक्टली ओके नो प्रॉब्लम। ये ब्लू लाइन ग्रीन हो गई क्या, मिशन कंप्लीट बोलते हैं क्या। डिलीवरी पार्किंग एक्स्ट्रा पेनल्टी 300 प्लस ड्राइव टाइम + 27 है। भाई मैं अपने मजे से यूज नहीं कर सकता क्या। ओके वापस आ गए। गाइस आपको एक बात बताऊं मैं, ये जो कंपनी है ना फरारी कंपनी की गाड़ी ट्रक है। आप इधर लोगो देख लो जरा सा फरारी का, ठीक है। आपको दिख चुका है कि नहीं दिखा है मुझे तो नहीं पता। ये देखो ये है फरारी का लोगो। ये कौन सी कंपनी का लोगो मुझे नहीं पता। एक सेकेंड ये ट्रक खोली थी। $50,000 की है, 1 2 3 4,000 की तार, 1 2 3 तार 80 है, $80 की है। $80 में 80,000 हम स्टार्ट करते हैं अपना अगला। तो ऑलराइट हम आगे जाते हैं, स्टार्ट करते हैं अपने इंजन को। ट्रक का इंजन लगेगा 1 मिनट, एक ट्रक का इंजन निकले। अरे भाई बहुत डेंजर इंजन है भाई। 360 डिग्री आ गया। वो पेट्रोल है क्या, कितना हिल रहा है ना। अभी देख रहा पीछे भी नहीं जाएगा ये। ब्रेक मारने को रुक रहा तो ये भी रुक नहीं रहा। गेम ने कंपनी ने तो गेम को डिज़ाइन तो बहुत अच्छा किया। चलो 18 मिनट का टाइम है। चलो ड्राइव सेव करने का इसके लिए चलते हैं। 360 डिग्री का एंगल चला चलो चलते हैं। 6 किलोमीटर ज़्यादा नहीं बता दिया। लाइट ऑन कर लो। देखो गाइस इसकी इंटीरियर देखो। अभी आप जब लाइट जलता है अंदर का तो कितना मस्त है ना। ओपी बोलते क्या। अरे इतना तो धीरे भी चल रही है, तेज चल रहे। जैसे मैं भूल गया, मैं तो ब्रेक और मतलब कि वो दबाए नहीं तो। रेडियो देख के क्या सुनते, रेडियो ऑन।
जख्मी जख्मी क्या है? कुछ बजा रहा है, ढोल दबा रहा है, घोड़ा भाग रहा है, ठंग थबड़ा का थबड़ा का थबड़ा का भाग रहा है। देख रहा थबड़ा का थबड़ा कर झिंग झिंग कर रहा है। इतना फालतू लोग नहीं चाहिए, मन करो। ए ना गाड़ी को अचानक से चल सिंगल लाल। ट्वेंटी 9 चलो आगे चलते हैं। 16 मिनट मतलब टाइमिंग का भी है। अगर आपको टाइमिंग का नहीं करना है तो मत करो, इसमें आपका पैसा कटेगा, बस इतना है। और हम आगे चलते हैं। हमें बोलते कंटिन्यू स्ट्रेट। कंटिन्यू स्ट्रेट क्या समझ के रखा था? कंटिन्यू स्ट्रेट जा रहा हूँ ना, दिखता है ना मुझे। 75 किलोमीटर अभी 74। वो प्लेन भी उड़ती है, देख रहे हो? ये नहीं, ठुकना नहीं है। आ चुके हम इस पे जाएंगे हम सीधा और राइट। हेडलाइट्स, ये तो स्ट्रीट लाइट है ना, कितना मस्त लग रहा है। देखो आप गाइस, व्यू देख रहे हो आप? व्यू वहाँ अपना एयरपोर्ट देख रहे हो? एयरपोर्ट भी मस्त है। हमें इधर जाना है। अरे इधर क्यों? पुलिस चेक पॉइंट आहेड। अरे इसका टकला पुलिस का भी करने मारा, पुलिस ने मारी। पुलिस कंट्रोल ओके सेट। अपना पुलिस टर्न चेक कर रहा है। तो हम इधर देखते हैं। क्या बोला? 45 मूव कंटिन्यू। लगता हम गलत माल लेके नहीं जा रहे थे साहब, हमें पकड़ो मत साहब, वरना आपकी मुझे घुसा मारेगा ना साहब, फिर भाग मत जाए साहब। चलो चले। रात का मौसम देख रहे, ग्राफिक को देख सकेगा। ग्राफिक हमें आपको, अरे आगे के इसे क्या बोलते हैं? चेक पॉइंट। हाँ इसे कुछ बोलते हैं ना। वो आगे चेक पॉइंट हमका, हमें यहाँ पे ऐसा देना पड़ेगा। हमें फिर हमने रास्ते में मालूम, फिर हमें 2 चेक पॉइंट पड़ने होंगे, मुझे ऐसा लग ही रहा। मुझे पैकेट वाटर बोलना पड़ेगा। तो किसी का काट लिया मम्मी ने। कितना पापड़ बेलना पड़ता है, कितना पापड़ बेलना पड़ता है। ओए ट्रक का टायर अंदर से धंस रहा है। हम अभी और तेज चलाते हुए, मुझे ना लिटरली मुझे समझ नहीं आ रहा इसमें करना क्या है। ये ट्रांसपोर्ट कर रहा है, फिर उधर से जाके पता नहीं क्या हो रहा है। ट्रक अचानक से ठुक रही है, पता नहीं क्या क्या हो रहा है इसमें। मुझे कसम से नींद आने लगी है। आई नो हमें क्या करना है। पेट्रोल पंप आ चुका है।
हमें बनाना पड़ेगा कि क्या है, क्या क्या नाम लिखे इतने बड़े अक्षर में, समझ नहीं आ रहा। पेट्रोल पंप में चलो फिर रुकते हैं। क्या बोले बंदे तो हेटा मनी, बाप रे, हंगर भी बढ़ रहा है तो सुलाने का भी है। बैक द गेम। हमें $142 मांग रहा है। बाय फ्यूल करते हैं। सुनो सुनो, अब ध्यान सुनो भरने में कैसा जा रहा है। भर गया। अब पैसे कट गए मेरे। पेट्रोल लेके जाए नहीं तो थोड़ा पेट्रोल किसमें जाए तो क्या, किसमें जाएगा। हाँ तो अब चलो चलते देखते क्या होता है आगे। गाइस सुबह होने वाली है, हमारा कैरेक्टर का पीछे चला रहा है, सुबह हो गई। मेरे खुद के कैरेक्टर को नींद आ रही है अभी, तो खाने नहीं खाया बेचारा, उसको खाना भी खिलाना है, फिर आगे रुकना पड़ेगा। नींद आ रहा है ना मुझे कसम से। गेम घुमा, इतना लंबा लंबा रास्ता है इसमें, लंबे लंबे लोकेशन से भी है इसमें। हम आ चुके मोटल में, कोल्ड बियर डेली और गाय वेलकम टू दैट मोटल। चल भाई खा ले, कुछ खा ले, खाना तो खा ले। रेंट का रूम, अच्छा सोने के लिए क्या, सो जा, रात में निकलेंगे वापस से। आदमी 8 घंटे से ज़्यादा सोता नहीं है तो दिन ही देगा ना, दोपहर हुआ होगा बस, ये भी ताकत सुबह हुआ। हाँ दोपहर होगा, तो चलो एक मोड़ पे पीछे और लेते हुए आ गए। चलो यहाँ मालूम है अभी अपडेट में बदल दिया बना, इसी जगह पर पहले यहाँ पे उस आधी जगह पर खाना मिलता था, अभी नहीं, बंद कर दिया। पैसे के आगे खाने का ओहो, हम खा भी सकते, डोनट खाने का मन कर रहा है मुझे तो असली में, कभी डोनट नहीं खाया है। अरे यार गाड़ी कैंसिल कर दी, ट्रक आ गया इसके सामने, ऊपर ट्रक भी होता है ना भारी। मुझे लिटरली समझ में नहीं आ रहा क्या करूँ, मुझे बहुत तेज नींद आ रहा है, फिर करूँ क्या होता, तो धूप होने लगा अभी। हो आ गया डोनट का कुछ खाने पीने में यार, सब गाड़ी हमसे तेज जा रही है, हम इसलिए जा रहे खाना खाने का बेटे। Run out of gas. रन आउट ऑफ गैस, घंटा यार, देखो इन्होंने अलग कर दिया डोनट। अरे वाह, डोनट में सोचा डोनट ही आया, ड्राई डोनट, ये ठुक मजा खा रखा, क्या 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 क्या। हो गया, चल पीछे। चलो चलते हैं।
मुझे नींद आ रहा है। अरे यार चल ले ना, थोड़ा फास्ट चलना गाड़ी, ट्रक चल ले मामा मियाँ, चल ले ताऊ चल ले। एक और चेक पॉइंट हाईवे पे तो मिलते ही है। क्या बोलते हैं इनको, मेरे को याद नहीं आ रहा, अब याद दिला दो इसको क्या बोलते हैं। ऑलराइट गाइस, हम आ गए कैसे भी करके यहाँ तक। बहुत मेहनत लगा है यहाँ तक आने में। हम अपने इससे ऑटोमेटिक कर लेते हैं, मुझे रोकने में रोक लूँगा। Continue straight. 4 किलोमीटर। थोड़ा सीधा सीधा जाना है हमें। मेरे ना बहुत मतलब कि टाइम लग रहा था, इसके लिए मैंने वो कर दिया, स्किप कर दिया अच्छा वीडियो, वरना आपको कंटाला देगा। Turn right. अब हम गाँव वाले एरिया में आ चुके हैं। ओके ये गाय भैंस सब है। एक मिनट। तो गाइस मुझे तो आ रहा है बहुत नींद, आप भी। और आज की वीडियो को इतना ही, हम मिलेंगे आपको अगले नेक्स्ट वीडियो पे। और मैंने आपको बोला इस गेम का लिंक मैंने अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, और जो मेरा ब्लॉग का चैनल है उस पर जाकर सब्सक्राइब कर लेना। उसके लिए भी मैंने चैनल पे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है ऑलरेडी, तो जाके उसको क्लिक करके आप चैनल को भी सब्सक्राइब और इस गेम को भी फटाक से डाउनलोड कर लेना। हम मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, अभी के लिए टाटा बाय बाय।